الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الكريم والمهدي المعود خليفة الله الودود أمر الله مراد الله قد جاء ومضى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن القديم والفرقان العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله صدق الله العلي العظيم محترم ناظرین اور سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز دوستوں اللہ تبارک و تعالی اپنے مقدس کلام میں بار بار فرماتا ہے اتقوا اللہ کر کے اللہ سے ڈرو اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اے ایمان والو جب تم ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اس طرح کا الفاظ بہت مرتبہ آیا ہے اسی بار بھی رمضان میں ہندوستان میں ہمارے جو ہے مقام میں اکثر ملکوں میں جو ہے دوبارہ بھی ایک قسم کی بلا کا وہی بیماری کا ایک دوسرا جو ہے چہرہ وہ بیماری کا دوسرا رخ عوام کے سامنے آیا ہے خطرناک اعتبار سے کہ کیا کہے کہ اللہ کے بارگاہ میں التجا کرتے آئے ہیں ایک سال سے اور یہی سال دوبارہ وہی حال چند دن روزے رکھے چند دن جو ہے ترابی نمازیں اخلاص سے ہر مجیدوں میں ادا کرتے رہے پھر دوبارہ جو ہے سناٹا چھا گیا دلوں میں جو ہے ہر مسلمان کے دلوں کے اندر گہرا رنج پیدا ہو چکا وہ رنج کا جو ہے حد ہی نہیں ہے کیا دیکھیں گے افطار کے لیے ایک ہاتھ میں کھجور دوسرے ہاتھ میں پانی جب پکڑتے خود جو ہے یہ گھٹ لینے کے پہلے وہ نذرانہ ہمارے سامنے آتا ہے ہمارے ہی جو ہے ان کے برادر امت محمدیہ بے قصور جو ہے کمسین معصوم بچے جو ہے انہیں جل کے مار کے جو ہے ان کو جلا کے مار دیتے ہیں اور یہاں تک ان کی لاشوں کو جو ہے بغیر غسل کے بغیر تخفین کے جو ہے مدفون کیے جاتے ہیں یہ دیکھتے خود جو ہے ایک ایک گھٹ پانی بھی افطار کا جب جاتا ہے حلق کے اندر پانی کے جیسا نہیں جاتا بلکہ جو ہے گرم انگار ہمارے حلق میں بھائے سکا جاتا ہے اذان محترم اس طرح کا ماحول ہے کہ جو ہے ہم کہاں جا کے رس کریں گے پروردگار اعلیٰ کہ ہماری کیا خصوصی اتنی بڑی ہو چکی کیا اور ہم دیکھتے ہیں کہ کفاران قوم مشرکان قوم یہ جو ہے ایک طرف جو مذاق کے اعتبار سے یعنی کہ سلطنت میں بیٹھنے والے خاص کر کے یعنی کہ ان لوگوں کو خوشی منانے کا جو ہے ایک مقام بھی ایک موقع بھی جو ہے ادا ہوا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر پوری امید ہے ہماری کہ پروردگار اعلیٰ یہ جو ہے ہمارے کو ان چیزوں کو یاد دلانے کے لیے پہلے زمانے کے جو نبیوں کی امتیں تھے جو اللہ کی نافرمانی کرتے تھے نبیوں کی نافرمانی کرتے تھے اور اتفاق کے خلاف تھے اور اگانیت کے خلاف تھے خلوص سے اللہ کے بارگاہ میں عرض نہیں کرتے تھے نابودوں کی جو ہے یعنی کہ غیر معبودوں کی
इन्हीं के पोस्ट पाठ करते थे। तो अल्लाह ताला उन लोगों किस तरह हला किया उस सख़्त वो जमाने में, कैसा जो है अल्लाह तबारक ताला जो है अजाब अपनी तरफ से जो है डाला दुनिया में, वो याद दिलाने के लिए, वो एहसास दिलाने के लिए आज हमारे सामने ये नजराना रखा है अज़ान मोहतरम, ताकि इबरत हासिल करे मुसलमानों के साथ साथ वो कुफ्फार लोग भी। क्योंकि आज तुम्हें मत हंसो, यानी कि एक झाड़ में जो यानी कि एक जो है पीला पत्ता जो है झड़ के नीचे गिरता है, पतझड़ के मौसम में जो पत्ता झड़ के नीचे गिरता है तो कहता है कि पीला पत्ता, अरे हरे पत्ते तू मुझे देख के मत हंस, तुझे भी एक मौका आएगा, तुझे भी एक मौका आएगा। पतझड़ के मौसम में जो मौसम में हम देखते हैं कि पीले पत्ते झड़ के नीचे गिरते हैं, तो जो है हरा पत्ता मुस्कुराता है, पुराना समाता है। तो पीला पत्ता कहता है कि तुझे भी एक मौका आएगा, मत हंसों से देख बल्कि। इसी तरह मुसलमान कौम को जो अल्लाह तबारक ताला पूरे आलमीन को पूरे लोगों के लिए इबरत दिलाने के लिए ये रखा है कि ऐ कुफार लोग मुसलमान को देख के मत हंस, लेकिन इनको रख के तुझे इबरत दिलाने के लिए मैं किया हूँ, ये इबरत दिलाने के लिए किया हो। अजान मोहतरम माह रमजान का दूसरा अशरा मगफिरत का, यानी कि अल्लाह ताला के बारगाह में अस्तगफार अस्तगफार करने का जो है ये दिना अभी करीब ख़त्म होते जा रहे हैं। अजान मोहतरम ये मौके में हमें गौर करना चाहिए कि जो अल्लाह तबारक व ताला हम सबको जो है मगफिरत फरमा, जिन जिन लोगों ने जो है ये बुरे बीमारी के शिकार हुए हैं उन मुसलमानों को अल्लाह तबारक व ताला मगफिरत अता फरमा। या अल्लाह उन बेखसूर बच्चे भी उसमें शामिल हैं, मासूम बच्चे भी हैं, उनको भी अल्लाह तबारक तआला जन्नत रोजी अता फरमा। जो ये दुनिया में तो जो है जिल्लत में ये मुकाम दे के ऐसा जो है उनका खातिमा इतना जो है ये हालत में किया, परवरदिगार आलम वो रास्ते ही जानता है। बहरहाल ऐ परवरदिगार वो मासूम बच्चे का भी यानी कि जो है वो मुकाम उम्दा मुकाम अता फरमा, उनको भी जो है या परवरदिगार आलम यानी के रोज़ हशर में तेरे दीदार से मुशरफ अता फरमा के जन्नत सोजी अता फरमा, जन्नत का मुकाम अता फरमा। तो अज़ान मोहतरम में गौर करने का मुकाम है कि जो रमज़ान का महीना जो घर में भी बैठे हैं औरतें और मर्दें, तुम्हें जो है रंजिदा मत हो जाओ और तुम्हें गमगीर मत हो जाओ, इबादत हमारी परवरदिगार आलम की है और रोज़ा भी परवरदिगार आलम के लिए है। और रोज़े का अजर तो अल्लाह ने खुद कहा है कि अजर मैं ही जो है दूंगा, ये रोज़ा मेरे लिए है, इसलिए रोज़ा रखो। पांच वक्त की नमाज अगर मस्जिद को जाना नहीं हुआ घर में बैठ के अदा करो, और हर एक नमाज के बाद भी उन लोगों के लिए भी, और आने वाले जो दिनों में जो ये वबा और ये जो है भला और ये बुरी बीमारी से बचने के लिए अल्लाह के बारगाह में दुआएं करते रहो। खाली हमारे लिए नहीं, हमारे लिए खाल नहीं, बनी आदम के लिए भी दुआ करो ऐ परवरदिगार आलम, कि हर एक जो है ए मखलूक को अल्लाह तबारक ताला बुरी और जो है वो बहुत यानी खतरनाक ये बीमारी से बचा। बल्कि आइए हम देखते हैं अज़ान मोहतरम के हमारी हाल पहले देखेंगे, मुसलमानों को क्यों इतनी तकलीफ हो रही है, क्यों अल्लाह ताला इतने मुबारक महीने में भी जो है शैतान को कैद कर दिया, जन्नत के दरवाजे खोल दिया, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिया, किस लिए परवरदिगार आलम? अल्लाह तबारक ताला तू ही जानता है इसका राज के अल्लाह ताला क्यों तो ऐसा करता है। तो अल्लाह तबारक ताला क्यों करता है ये सवाल हमारे अंदर पैदा होता खुद भी जवाब हमारे पास ही छे। क्या जवाब है? हाँ, हमारा जमीर कहता है हम इबादत नहीं करते थे, हम अल्लाह की नाफरमानी करते थे, अल्लाह तआला के काम से दूर थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से दूर थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से दूर होते गए। तो अल्लाह फरमाया कि जो है क्या फरमाया, डिस्टेंस फॉलो करो, खाने पे खाने लगाना रसुल्ला की सुन्नत, हाथ में हाथ मिला मुसाफा करना रसुल्ला की सुन्नत, आज कहाँ है, आज मिट गई है, एक एक जा रही है। और जो है खुलूस इखलास के साथ सुन्नत अदा करना, और कहते हैं इमामा जल्दी फर्ज पढ़ो, जाओ घर को, निकल जाओ, भागते जाओ, जल्दी जाओ घर को, मस्जिदों में खड़ो जाके बाकी नमाज जो है घरों में पढ़ो।
या कहा हो गया, सुन्नताम भी निकलते गए, सुन्नताम मजीदम पढ़ते थे वो भी नहीं हुआ, और आखिरी में जो है ऐसा नतीजा आ गया है मस्जिदों में से जो है इनके पूरे निकाले गए। और जो है हमारे हिंदुस्तान के बड़े बड़े मुल्कों यूपी और महाराष्ट्र और जो है यानी कि जो है गुजरात जैसे मुकामात में, अहमदाबाद जो मुकामात में जो है हालात देखेंगे पूरे मस्जिदा जो है कुफल किए गए हैं, ताला लगा दिए गए हैं, इमाम तक जाके नमाज पढ़ने की हालत में ही है। अजान और मोहतरम क्यों ऐसा, इसलिए कि जो है हम जो है इत्तबुल जो है किताबुल्लाह और इत्तबाए रसूलुल्लाह इन दोनों समय दूर हैं, इस वजह से है। अजान मोहतरम आज हदीसों में से एक एक सुन्नतें जो है हदीसा दूर हो जा रही और कलाम के आयतों में से चंद आयता हटते जा रही ताकि बेअमल होके जा रही, हमें अमल नहीं करते। इसलिए अजान मोहतरम रमजान के महीने में हम जो है 30 तराबियां पढ़ने वाले थे, 30 रोजे रखने वाले थे, वो क्या हुआ अल्लाह देखता रहा। आखिरी में देखा कि ये लोग जो है चंद तराबियां पढ़ लेते ही भाग जाते हैं और नागा हो जाते हैं, गाफिल हो जाते हैं, गफलत में हो जाते हैं। तो अल्लाह सोचा कि आए तुम्हारे को जो है इन नमाजों से कुछ फायदा नहीं तो तुम घरों में पढ़ो, अल्लाह का क्या कर दिया घर के कर दिया। हमें जो है साल में एक महीना, 12 महीनों में एक महीना, और वो भी जो है 12 महीनों में एक महीना दिन का रोजा और रात की नमाज, रात की नमाज भी 1 घंटे की नमाज, अगर हमें पहले से कसरत से पढ़ने को आते तो जो है हमारा रिजा आज ऐसा नहीं होता, नहीं होता आज हमारा नतीजा। आज गैर खम दे के जो है हमारे को जो है ठट्टा मजाक नहीं करते, पहले चंद सालों के पहले की बात मुसलमान लोग रोजे के दिनों में जाके दुकान दे के चाय पीते और मुशरिक दे के हंसता, अरे इसका रमजान का महीना है रोजे का महीना है ये चाय पीते बीड़ी पीते बैठा है, मजाक उड़ाते थे। और रात की तराबियां जलती मस्जिदों में और हमारे मुसलमान में चंद भाइयां जो है दुकानों में परचेस करने जाते, अरे ये मुसलमानों के लिए रात के दिन रात की इबादत है और जो है चंद लोग गए ही, ये लोग जो फिरते ही यहाँ पे आवारा गर्दी होके तराबियां भी छोड़ दिए। तो अल्लाह तबारक तआला जो है अपनी जो है इतना बड़ा मौका दिया और तवील मुद्दत दिया कि आखिरी में जो है हमें क्या हो गए कि जो है लेकिन इन पूरे चीजों से जो है हमें एकदम दूर हो गए। दूर होने से अल्लाह तबारक तआला जो है हमारी जो है ये कोताही ये गफलत देके जो है ये नादानी देके अल्लाह तबारक तआला हमको जो इतना बड़ा एक जो है यानी के इतनी बड़ी एक नाजुक और जो बहुत खतरनाक वक्त दिया ताकि सामना करो अब तुम्हें कहाँ नमाज पढ़ेंगे मेरे बारगाह में आके। तो अज़ान मोहतरम ये सभी हमें करे ही, हमारा जो है जमीर हमारे गवाह कहता है हाँ हम ही इसके जो है वो खुसरवार हैं। इसलिए अज़ान मोहतरम सोचो अल्लाह जब मुद्दत देता है तो वो मुद्दत को जो है इस्तेमाल करो और हमें अल्लाह तबारक ताला जो मौका देता है वो मौके को नाकाम मत करो, उसे जो है हमें हमारी जो है तर्ज अमल में लाना चाहिए। आइए अब के दौर के एतबार से हम कहेंगे तो क्या कहेंगे, यानी कि हमें कहते ही यानी कि जो है मोदी की सरकार और कहते ही स्टेट की सरकार बरोबर नहीं, सेंट्रल की सरकार बरोबर नहीं, वो लोग तो काफर काफरी थी, वो लोग का जो है जहीन में बुत चढ़ा है और उतारने वाला कौन है परवरदिगार आलम है, उतरेगा तो बुत के साथ शैतान के बुत क्या करता, शैतान बुत जो क्या करता सर में से उतार के जमीन के अंदर धसा देता, यह अल्लाह का काम है ये, इसलिए हमें मुंतजर रहना चाहिए। तो हमें सबसे बड़ा मोड़ी कौन है मालूम, हमारा नफ्स, हमें हमारे नफ्स के जो है खाबू में ही हमें पहले इसे तुम्हें पाक करो,
हमें इसे पाकरण चाहिए। अगर ये पाक होके पर मुसलमान इकट्ठा होते तो जो है आज मोदी नहीं, 10 मोदी आए तो भी क्या, 1000 मोदी आए तो भी क्या, कुछ भी नहीं करने होता। सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, कोई काम की नहीं होती। लेकिन अजीजान मोहतरम, हमारी कमी है, अगर हमें जो है इकट्ठा होते। इस साल भी देखो, इतना होने के बावजूद पिछले साल हमारे को रमजान महीना ही दुश्वार हो गया, होने के बाद भी आज की चांद देखने के बाद जो है, यानी कि जो है कि तौहीद जमात वाले, नजात जमात वाले जो है एक दिन रखे ही, उसके बाद और एक दिन और रखे ही, और तीसरे बार सुन्नत जमात वाले रखे ही, उसमें भी जो है डिवीशन, यानी कि साउथ इन इंडिया में एक, नॉर्थ इन इंडिया में एक। तो अजीजा ने मोहतरम के जो है देखो, फिर भी हमारी इगानियत नहीं है भाई, इगानियत नहीं है। मुसलमान भाई जब रोजा खत्म पूरा होके, यानी कि रोजा रखता है कि दूसरा मुसलमान भाई का रोजा खत्म होके ईद मनाता है, इन्हें रोजा रखता है, उन्हें ईद मना के जो है, और जो है कुछ का और जो है बिरयानी खा के खुशी मनाता है। तो अज़ान मोहतरम ये के गाने थे क्या? इसलिए अज़ान मोहतरम, जब तक ये मुसलमान कौम जो है पूरी कौम मिलके इकट्ठा नहीं हो जाएंगी, एक छतरी कहते ही, छतरी में कई कसम के अंदर कम्बिया होते, यानी कि आयन की कम्बिया होते, अगर वो पूरे अंदर दिखते हमारे को, वो वाल गए तो पूरे मिल जाते और खोल दिए तो पूरे खुल जाते। और एक छतरी के ढांचे में, वो छतरी का नाम क्या है, यानी कि इखलास, इखलास इस्लाम, वो इखलास के साथ हमें होना चाहिए। यही चीज की मामला मेहदी माउद बोले, मेरा मजहब हनफी नहीं, शाफी नहीं, हम्बली नहीं, मालिक नहीं, शिया नहीं, खादियानी नहीं, तौहीद नहीं, और बहावी नहीं, कोई भी नहीं, और मेरा मजहब माँ किताबुल्ला, वो इत्तबाए रसूलुल्लाह, मेरी एक ही छत है, आओ सब मिलके आ जाओ, एक छत में खड़े हो जाओ। बोले कौन? बोले खलीफतुल्लाह इमामुना मेहदी माउद बोले, एक छत पे तुम खड़े हो जाओ, कोई भी तुमको हटा नहीं सकता। खतरनाक धूप में, खतरनाक गर्मी में भी जो है वो छतरी तुम्हारे को साया देगी, छतरी तुम्हारे को साया देगी, अगर तुम जो है अकेले खड़ेंगे कि तुम्हारे को जो है खतरनाक पैदा हो जाएगा, वो खतरे में से बचाने कोई नहीं आएगा। तो अल्लाह तबारक तआला के लिए मैं जो उसके बारगाह में ही अर्ज करता हूँ, आप लोगों से भी कहता हूँ कि जो है आज के 17 तारीख तरावी की नमाज पूरी होके मैं मस्जिद से अब आया हूँ। अल्लाह का फजल करम, पनगुड़ी के शहाब मेहदी व्या जुम्मा मस्जिद में जो है तरावी आज तक थोड़े लोगों को रखे भी चलती है बाकायदा। अल्लाह ये महीना पूरा करने की हमको जो है तौफीक दे, नसीब फरमा, और 27 तारीख जो है लैलतुल क़द्र की नमाज भी देने के लिए हम दुआ करते हैं। और ख़ास करके पहले जो दुआ ये जो इसमें दिया गया था, जो हम जो है क्या वो इसमें देना, ये डिस्क्रिप्शन, हाँ डिस्क्रिप्शन में जो है ये मिलेगा। अब मैं तुम्हारे सामने में ये करता हूँ, और आप जो है डिस्क्रिप्शन में दे जाके देखिए, तुम्हारे को ये दुआएं जो मिल जाएंगे। पहले दिया हुआ दुआएं सबको आपको मालूम होगा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाही 100 मरतबा पढ़ने का, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन 100 मरतबा, उसके बाद रब्बी इन्नी मस्सनी युस्र वा अंता अर्रहमुर रहीमीन 60 मरतबा, उसके बाद रब्बी नज्जीनी मिनल क़ौमिल ज़ालिमीन, ज़ालिमीन जो है वो 60 मरतबा, उसके बाद या हफीज या बदीउल अजायबी बिल खैरी या बदी वो जो है 21 मरतबा बढ़ के भी तुम पढ़ सकते हैं, और सल्लल्लाहु अलैका या मुहम्मद नूर मिन नूरिल्लाही, यानी के कम से कम 11 मरतबा बढ़ के पढ़ सकते हैं। आज इसके साथ साथ अल्लाह के अस्माउल हुस्ना में जिन ऐसे अल्लाह के नामा ही, वो नामा में हर कसम के आज के माहौल की, अब की जो है नाजुक माहौल, ये बीमारी, ये जो है यानी कि एक एक जो सन्नाटा छाया हुआ है, ये रुकावटें दूर होने के जिन अल्लाह ताला से अर्ज करने के नामा ही, पहला नाम या सलाम 100 मरतबा, या फत्ता 100 मरतबा, या रऊफुर रहीम जो है 100 मरतबा, पूरा 100 मरतबा, या मलिकुल खुद्दूस, या मुमिनू, या मुहैमिनू, या जब्बारू, या वहाब, या बर्रू,
उसके बाद या अऊफ अऊफ अफू अफू या अफू, इस तरह के 10 नामा ये अल्लाह के अस्मा उसना में है। इसका बहुत बड़ा गहरा माना भी होता है, हर ग्रस्त दूर करने वाला, मुश्किल दूर करने वाला, शिफा देने वाला, अल्लाह हमारे आजिजी को जो है पसंद करने वाला, या अल्लाह तआला हमें तौबा कबूल करने वाला, या अल्लाह हमको हिफाज करने वाला, या अल्लाह तो जो है हमारी जो है यानी कि गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ करने वाला, या अल्लाह हमारे को सलामत देने वाला। ये पूरे ये जो 10 नाम इसके माने ही, ये तुम्हें कोई भी एक वक्त नमाज के बाद जो है पढ़ा करो, और जो है अल्लाह के पाक बारगाह में पूरे मुसलमानों के लिए, पूरे अवाम के लिए दुआ करो, अल्लाह ये जो है खतरनाक बीमारी या बला, और तू हमसे नाराज हुआ है, वो नाराजगी को भी अल्लाह दूर करके हम पर शफकत अता फरमा। हम जो है तेरी शफकत के जो है मुंतजर हैं, हमें तेरे जो है हाजत के मुंतजर हैं, या हम जो है तेरे रहमत के मुंतजर हैं, और हमें तेरे जो नुसरत के मुंतजर हैं। बल्कि अल्लाह के बारगाह में अरस अरस के आंसुआ टपका टपका के तुम दुआ करो, अल्लाह उसका दुआ कबूल फरमाएगा इंशाअल्लाह। हमारे तो किसकी दुआ कबूल फरमाएगा, अल्लाह फरमाएगा। अल्लाह तबारक ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी और मुसलमान के बहुत बड़े दुश्मन अबू जहल को पीर के दिन ने जब उनके खाजा उनको अजाब कम करता गते, क्यों कम करता गए तो ख्वाब में से मालूम हुआ, तो अबू जहल खुद बोले थे सहाबी के ख्वाब में आके, जब पीर के वक्त मेरे जो है एक उंगली की उंगली में से मादा निकलता, वो मादे को चूसते वक्त जो है अल्लाह ताला अजाब मेरा कम करता, क्योंकि जब मेरे खानदान में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिम नबी जो पैदा हुए, उस वक्त मेरी लौंडी आके जो के सूबिया आके बोली, ए अबू अबू जहल, यानी जो तेरे तुम्हारे घर में जो है एक जो है भतीजा पैदा हुआ है, भतीजा पैदा हुआ। सुनते ही मैंने उंगली के इशारे से उसे आजाद कर दिया। आज से तो आजाद हो गई, क्योंकि खुशखबरी तो सुनाई, बल्कि वही उंगली के मादे में से हर पीर के दिन में एक मादा निकलता, उसे चूसते होते वो पीर के दिन खाली अबू जहल का अजाब अल्लाह जो है क्या करता, कम करता। जब अबू जहल जैसे दुश्मन को वही एक बात का खुशखबरी दिलाने से, मोहम्मद वो नूर नबवी नूर है मोहम्मदी का जो पैदाइश के वो दिन का खुशी मनाने के लिए आजादी करने से, वो एक दिन को जो है अल्लाह तबारक ताला एक जाहिल है मुसलमान है, और जो अपने प्यारे नबी के दुश्मन को अल्लाह तबारक ताला जो है आसान क्या है, तो हम तो रसूलुल्लाह के कदरदान हैं, हम तो आपके जो गुलाम हैं, क्या हमारी दुआ नहीं कबूल फरमाएगा। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह व रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह तआला अगले कल या परसों इतकाफ आखिरी 10 अशरा के बारे में बयान होगा। तब तक के लिए आप सब लोगों को खुदा हाफिज।